यार निकल जा। ये देखो ना, जिन लोग खा के मेरे घर पे ये प्लास्टिक लगा दिए और मेरे को थोड़ा सा भी नहीं दिए। और मुझे अभी चाहिए, मैं कुछ नहीं जानती, आप मुझे दो। नौटंकी बात पिंकी, तू कल खा लेना, आज खत्म हो गया है। मुझे आज ही चाहिए, नहीं तो मैं जा रही हूँ अपने आप को फांसी लगा लूंगी। अच्छा बाबा ठीक है, हर बार ब्लैकमेल करती है ये लड़की। ये ले आज ये खा लेना। ठीक है, ये भी चलेगा। देखा दोस्तों मैं कितना चालाक हूँ। और दोस्तों आप लोग भी चैनल को सब्सक्राइब कर दो फटाफट। कर